नमस्कार दोस्तों, HNT न्यूज़ में आप सभी का स्वागत है। वैसे शेर जंगल का राजा होता है और कोई भी जानवर उसे छेड़ने के बारे में नहीं सोच सकता, लेकिन बात जब अपने बच्चे की हो तो एक माँ किसी भी खतरे से टकरा सकती है। ऐसा ही कुछ हमें देखने मिला इस वीडियो में, जब अपने बच्चे पर खतरा महसूस होने पर मादा भैंस शेरनी के पूरे झुंड से अकेले लड़ने लगती है और फिर झुंड आकर उसकी मदद करता है। एक और वीडियो है जिसमें एक नर भैंस शेर को दौड़ाते हुए नजर आ रहा है। शिकार से शिकारी को डरता हुआ देख आप भी हैरान हो जाओगे।